ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਮਾਹੌਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਇਹ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਵੇਰੇ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸਕੂਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਅਗਰ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਐਸੀ ਸਕਿੱਲ ਹੋਏ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਐਸੀ ਕਲਾ ਹੋਏ ਜੋ ਉਹ ਹੌਬੀ ਦੇ ਥਰੂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਇਹ ਹੌਬੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਮੋੜ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਮ ਆਏ। ਠੋਕਰ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਜਾਂ ਬਿਖੇਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਿਖਾਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹ ਨਿਖਾਰੇ ਹੀ ਨਿਖਾਰੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਖਿੰਡਾ ਨਾ ਦੇ, ਬਿਖੇਰ ਨਾ ਦੇ। ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤਾਲਮੇਲ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦਾ। ਕਿ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਲਮੇਲ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਸੁੰਦਰ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਜੋ ਬਚਪਨ ਰੁਲ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਰੁਲਣ ਤੋਂ ਬਚਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਮੰਮਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਲਈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰ, ਜੋ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਤੋਂ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਸੰਸਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹਾਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਮਸਤੀ ਕੀ ਪਾਠਸ਼ਾਲਾ ਨਾਮ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਇੰਨੇ ਸਟੈਂਡ ਹੋ ਸਕਣ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੂੜੇ ਕਰਕਟ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਚਪਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੈ ਉਹ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਖੇਰ ਸਕਣ। ਇਹ ਕੰਮ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਨ ਦਿੰਦਾ, ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੋ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੁੱਟ ਗਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਉਡਾਨ ਭਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਉਸ ਉਡਾਨ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕਲਾ ਦੇ ਪੰਖ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਡਾਨ ਦੇਣ ਦਾ ਕੰਮ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਮੈਨੂੰ ਕਰਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹੋ ਹੌਬੀ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਹੌਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਬਹਿਲਾਉਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਥਰੂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮਕਾਜ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੰਘਰਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਵਿਲ ਪਾਵਰ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਔਰ ਬਾਹਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਖੂਬਸੂਰਤ ਉਹਦੀ ਕਲਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਚਿਹਰੇ ਦੀ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਫੀਲ ਹੋਈ ਕਿ ਅਗਰ ਮੰਮਾ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਇਸ ਏਜ 'ਚ ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਅੱਗੇ ਮੈਸੇਜ ਜਾਏਗਾ ਹੋਰ ਲੇਡੀਜ਼ ਲਈ ਵੀ। ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੋਣ, ਬਟ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਨੁਭਵ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਉੱਪਰ ਹੈ। ਕਿ ਹੱਥਾਂ ਦੀਆਂ ਲਕੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਕੋਈ ਲਕੀਰਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਫੁਲਵੈਰੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਲਕੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਦੱਬ ਚੁੱਕੀਆਂ, ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਹੈ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਹੁਨਰ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਨੇ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਬੀ ਸੋਸ਼ਲ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਰਣਦੀਪ ਕੌਰ ਪੰਧੇਰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਪਾਬਲੋ ਨਰੂਦਾ ਦੀ ਇੱਕ ਅਨੁਵਾਦਿਤ ਕਵਿਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੈ ਤਾਕਤ, ਰੁੱਖ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ, ਅਤੇ ਗਹਿਰਾਈ ਜੜ੍ਹਾਂ ਦੱਸਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ, ਅਤੇ ਸ਼ੁੱਧਤਾ ਆਟਾ ਦੱਸਦਾ ਏ ਮੈਨੂੰ। ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਰੁੱਖ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਤਾਕਤਵਰ ਹਾਂ, ਕਦੇ ਜੜ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਡੂੰਘੀਆਂ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਕਦੇ ਆਟੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਰੋਟੀ ਵਰਗਾ। ਕੁਝ ਇਨਸਾਨ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅਜਿਹੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਜੋ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਧਾਰਨ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਮ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਉਹ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖਾਸ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਦੂਜਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਜਿਹੇ ਇਨਸਾਨ, ਅਜਿਹੇ ਕਿਰਦਾਰ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਨਣ ਭਰਦੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਕਿਸੇ ਪਹਿਚਾਣ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਚੁੱਕੇ ਹੋ, ਮੈਡਮ ਪੂਜਾ ਸ਼ਾਰਦਾ ਜੀ। ਮੈਡਮ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੈਮ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਅੱਜ ਦੁਬਾਰਾ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ। ਤਿੰਨ ਭੈਣਾਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਜੀ, ਅਤੇ ਮਾਂ ਪਿਓ, ਹੋਰ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ? ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜੋ ਜਨਮ ਔਰ ਸਟੱਡੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਹੈ, ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਹੈ, ਔਰ ਜੀਵਨ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬ ਤੱਕ ਦਾ ਮੇਰਾ ਸਫ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆ ਕੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਔਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਹੈ,
एक मेरी सिस्टर हैं और उन्होंने 3 बच्चे हैं जो कि मैं अडॉप्ट किए हुए हैं, जिन्होंने मैं पाल रही हूँ, और वो मेरी फैमिली दे बिल्कुल परमानेंट मैंबर हैं। तो उन्होंने साडा परिवार बहुत वधिया, साडा छोटा जा परिवार चल रहा है जी। तुसी सिर्फ इन्हां बच्चों नू नहीं, बहुत सारे लोगों नू अडॉप्ट किया होया। मैं अपनी गल पूरी कर दी हाँ कि बहुत कुछ तुसी कर रहे हो, आर्ट एंड क्राफ्ट का तुसी सिखा रहे हो, काम ज्वेलरी डिजाइनिंग का सिखा रहे हो, किसी संस्था नाल मिल के करते हो या किवें? जी मैम, ये जड़ी चीज़ा हैं जिन्हें भी एक्टिविटीज़ मैं कर रही हाँ, शायद ये कितने मेरे अंदर जो मेरा पिछे स्ट्रगल दे विच बचपन दे विच दब गई सी, मेरी बहुत सारी उड़ान भरनी सी, मैं शायद वो एक विराम लग गया सी, बट वो अल्प विराम सी, पूर्ण विराम नहीं सी। वो अज वापस शुरू होया है मेरे स्टूडेंट्स दे नाल, बच्चों दे नाल। मैं आर्ट एंड क्राफ्ट करवानी हाँ, आर्ट एंड क्राफ्ट दे विच मैं फैब्रिक पेंटिंग, ग्लास पेंटिंग, निब पेंटिंग, कैनवस पेंटिंग, हर तरह की काफ़ी सारी पेंटिंग्स करवानी हाँ। इस तो अलावा जो साड़ा पुराना कल्चर है, मंजियां दरियां बुननियां, वो भी मैं करवाती हाँ पिंडा दी लड़कियां नूं, जो कि स्टैंड हो सकन, अपने पैरों ते खड़ियां हो सकन अपने काम दे नाल, तां मैं उन्हां नूं वो भी करवानी हाँ। ऑर्गेनिक फूड, फूड प्रोसैसिंग दे कोर्सेज जिहड़े हैं वो लुधियाना एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी वालों करवाया जाता है, सर्टिफाइड है, तो लड़कियां नूं वो करवाया जाता है। उस तो अलावा कैलीग्राफी करवानी है मैं लड़कियां नूं, बच्चों सारे छोटे बड़े बच्चों, क्योंकि राइटिंग जड़ी है, कहते हैं ना कि जो कलम का पहला अक्षर होंदा या कोई भी फस्ट बच्चे का कोई इंप्रैशन होंदा है वो लास्ट इंप्रैशन होंदा है, तो वो जो राइटिंग है वो उसका बंदे की इमेज जड़ी है उसनों सामने पेश करता है, तो वो लिखाई नूं सुंदर बनाने लई भी मैं कोशिश करती रहनी हाँ कैलीग्राफी के थ्रू। उस तो अलावा होर भी बहुत तरह के काम है, जिमें कि मॉल्डिट ज्वेलरी बनानी, क्ले तो ज्वेलरी बनानी, तो वो भी मैं कम करती हाँ, लड़कियों को सिखानी हाँ। असी हुणे थोड़े टाइम पहला ITI दे विच और कुछ जो भी एड कॉलेज होंदे हैं उत्थे भी, ईवन कि तुसी मनो कि लड़कियों तो अलावा लड़के भी जड़े हैं मेरे स्टूडेंट, बहुत अच्छा उन्होंने काम किया सीखिया, और कोशिश करती हाँ कि वह सीखने के नाल नाल उन्हों काम नूं अगे वधान, उन्हों अपने कम्मां दे विच लैन, वो स्किल नूं अगे वधा के अपने जॉब करियर दे लई दे नाल जोड़न। मैं अक्सर एक गल करती हूँ कि किसी ने ना बहुत सोहना कहा है कि सारिया ही औरतां काम काजी होंदिया ने, थोड़ियां जिहियां तनखाह वालियां होंदिया है ना, ते तुहाडे परिवार दे विच कमाउण वाले तुसी इकल्ले हो, इस सब काम दे पैसे मिलते ने तुहानू? नहीं मैम, ये काम तो मैनूं सुकून दिंदा, मेरी रूह नूं जरूर तनखाह मिलती है, कि मेरी आत्मा जड़ी है जो बचपन दे विच छुट गया और मैं उड़ान भरना चाहती सी, उस उड़ान मेरे जड़े कला दे पंख हैं उन्होंने उड़ान देने का काम ये सारा काम मैनू करता है। इसलिए मैनू बच्चों नूं सिखाने दे लई मैं कोई इस तरह चार्ज नहीं करती हाँ, ये मैं काफ़ी सारे NGOs हैं जिन्हें दे नाल मिलके मैं ये करती हाँ कि जितों भी किते जिस तरह भी सैटल हो जाए कि मैं अपने समाज लई कुछ कर सकाँ, कि दोबारा पूजा शारदा वर्गा कोई ऐसा ना होए जिहदा बचपन रुल जाए है ना, तो होर पूजा शारदा हाँ जरूर पूजा शारदा वर्गा स्ट्रोंग जरूर बन जाए, जिंदगी ने बहुत कुछ सिखाया, आत्मशक्ति जड़ी है ये साढ़े जड़े संघर्ष हैं यही सानू दिंदे हैं, बट जो कहते हैं कि ठोकर जड़ी होंदी है ना वो इंसान नू या बिखेर दिंदी है या निखार दिंदी है, तो वो निखारे ही निखारे किसी नू खिंडा ना दे बिखेर ना दे, इस कोशिश दे विच मैं लगी रहनी हाँ। कुछ NGOs हैं जिन्हां दे नाल मैं काम कर रही हाँ, डेडिकेटेड ग्रुप है पटियाला दे विच, एक होर है जिहड़ा कि मस्ती की पाठशाला नाम से चल रहा है, उहदे विच भी छोटे छोटे बच्चों नू जो रैग पिकिंग कूड़ा करकट चकन वाले बच्चे हैं उन्होंने अडॉप्ट किया गया, उन्होंने लिए स्कूल खोलिया गया एक मस्ती की पाठशाला नाम तो, ते उत्थे बच्चों नू पढ़ाया जाता है ताकि वो इन्ने स्टैंड हो सकन कि उन्होंने कूड़े करकट चो बाहर निकल के जिहड़ी उन्होंने बचपन की खुशबू है वो समाज के विच बिखेर सकन। तो अजकल जिवें हुण कि अगे छुट्टियां आ रही हैं तो उन्होंने लिए कैंप लगाए जाएंगे, फ्री कैंप होंगे जिदे विच वो बच्चे आर्ट एंड क्राफ्ट या ज्वेलरी मेकिंग
या फ्लावर मेकिंग, पेपर फ्लावर्स हैं, रिबन फ्लावर्स हैं, उस तरह की चीज़ा वो सीख सकन। यानी कि जो जिन्ना कुछ ये आर्ट तो रिलेटेड चीज़ा हैं वो उसनों सीखन। ये चीज़ ना एक्चुअली मैंने बचपन दे विच बाल भवन दिल्ली तो सीख मिली है। दिल्ली दे विच एक संस्था है बाल भवन जो कि पंडित जवाहर लाल नेहरू ने 1956 दे विच बनाई थी। वो एक बहुत छोटी जी संस्था सी, उन्हें पूरे देश विच है। तो बहुत सारे बच्चों या पेरेंट्स नहीं पता होंगे अजकल की होंगे कि छुट्टियाँ होंगे हैं, प्लानिंग बननी शुरू हो जाती कि कितने घूम जाना है ना। अजकल तो बहुत अच्छे अच्छे पैकेज मिलन लग गए हैं तो वो प्लानिंग होंगी है, पिक्चर्स देखने जाना है ये प्लानिंग होंगी है। बट मैं कहूँगी कि जिस तरह मेरी हॉबीज़ अज मेरे काम आ रही है और मेरे नाल नाल वो बच्चों के भी काम आ रही है जो कि जरूरतमंद है। अगर हर बंदे दे अंदर कोई ना कोई ऐसी स्किल होए, कोई ना कोई ऐसी कला होए जो वो हॉबी दे थ्रू शुरू करे, पता नहीं कदों ये हॉबी जिस तरह मेरा प्रोफेशन बन गई है, हो सकता है कि किसी मोड़ पर किसी ना किसी दे काम आए। तो ये मैं चाहूँगी कि बच्चे सीखन जरूर, इसनों माइनर ना समझ के मेजर समझा जाए इस स्किल नूं। जिवें तुसीं कहा कि छुट्टियां दे विच तुसीं झुग्गी झोपड़ी दे बच्चों सिखाते हो, उन्होंने कैंप लगाते हो, तुहानूं लगता कि उन्ने टाइम दे विच सीख के वो बाद दे विच दोबारा अपने उस काम ते वापस नहीं जाते, कूड़ा चुकन वाला या फिर मंगण वाला काम दोबारे नहीं करते? हाँ जी मैम, अगर आपां उन्हां नूं इस चीज़ के लिए छड़ दईए कि आपां ने उन्हां नूं एक फॉर्मैलिटी के तौर पर 2-4 दिन का 10 दिन का कैंप लगाया और छड़ दिता, तो डेफिनेटली वो जरूर वापस, क्योंकि अर्निंग उन्हां दी जो है वो उस काम तो है, तो वो अपनी घर की अर्थव्यवस्था नूं सैट करने लिए उत्थे वापस जरूर जाएंगे। लेकिन अगर उन्हां नूं मोटीवेट किया जाता है, उन्हां नूं समझाया जाता है कि जो तुसीं काम कर रहे हो सीख रहे हो हॉबी के तौर पर, ये सिर्फ हॉबी नहीं है, तुहाडा मन बहलाने लिए नहीं है, इहदे थ्रू तुसीं अपना कामकाज शुरू कर सकते हो। बहुत सारी गवर्नमेंट की स्कीम्स होंगी जिहड़ी कि लोगों नूं नहीं पता होंगी, असीं उन्हां दे बारे भी उन्हां नूं जागरूक करते हैं ताकि उन्हां नूं वो चीज़ां पता लगन, वो सीख के काम। सिखलाई केंद्र बहुत सारे इस तरह फ्री चल रहे हैं, गवर्नमेंट वालों भी चल रहे हैं, बहुत सारे NGOs भी हैं जिहड़े काम कर रहे हैं। प्रॉब्लम की आती है कि जिहड़ा तालमेल है वो नहीं हो पाता, कि अगर उन्हां दा तालमेल करा दिता जाए तो बहुत सोहना काम आपां अपने समाज नूं सुंदर बना सकते हैं, है ना। जो बचपन रुल जाता है वो उसनों रुलन तो बचा सकते हैं। तो साड़ी कोशिश यही रहती है कि बच्चों सिखा दे नाल नाल मैं टाइम टू टाइम उन्होंने मोटिवेशनल स्पीच दिंदी हाँ, समझानी हाँ, और बाद दे विच भी असी उन्होंने जुड़े रहने कि वो बच्चे की कर रहे हैं, छड़दे नहीं है उन्होंने कि सिखाया और एज इट इज़ साड़ी ड्यूटी खत्म हो गई। जी जी पूजा जी, तुहाडे ते बहुत सारिया परिवारक जिम्मेवारियां ने, इस काम दे तुहानू कोई पैसे नहीं मिलते, आमदनी का जरिया की है? मैं पोस्ट ग्रेजुएट हाँ, टीचर हाँ। मैं काफ़ी सारे स्कूल्स विच बहुत अच्छे अच्छे स्कूल्स विच काम किया और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। हुण भी मेरा उन्हां नाल बहुत अच्छा संबंध है कि मैं छड्डिया नहीं, मैं स्कूल छड़ दिते हैं लेकिन उन्हां दे नाल मैनेजमेंट नाल बच्चों नाल मेरे लिंक्स हले भी बहुत अच्छे हैं, तो मैं उत्थे भी वैसे करती रहनी इस तरह। तो जिहड़ा मेरा घर दा है आर्थिक मेरी समस्यावां ने उन्हां नूं उन्हां दे नाल दो हथ होण लई मैं टीचिंग करती हाँ, प्राइवेट ट्यूशनस लैनी हाँ तो बच्चों पढ़ानी हाँ, और उस दे नाल मैं अपनी अर्निंग जो भी होंदी है अपना परिवार चलानी हाँ। तो जिहड़ा सोशल वर्क है वो मैं इस तरह अलग रखिया, दोनों नूं बैलेंस बनाने की बहुत कोशिश करती हाँ। हाले तक तो हो इन्नियां सारियां समस्यावां ने, है ना, हर बंदे की जिंदगी च होंदियां। चलो तुहाडे कोल इन्ना सारा दिन काम करन तो बाद समा हुंदा या तुसी मानसिक तौर पर इन्ने कि तुसी रिलैक्स हुंदे हो कि तुहाडा दिल करदा कि मैं इन्हां बच्चों लई कुछ करा? हाँ जी मैम, समय तो सारे कोल ही 24 घंटे का ही हुंदा, लेकिन कदे कदे मेरा मन हुंदा कि 24 जगह 48 घंटे भी हो जान, क्योंकि कई बार ऐ हुंदा कि बहुत सारी प्लानिंग्स कीती हुंदी हैं तो लगता है कि कुछ छूट रहा है, और कई बार तो हुण ज्यों ज्यों साल दर साल उम्र वध रही है तो कितने लगता है कि कुछ छूट ना जाए, बहुत कुछ करन पे है तो इस तरह लगता है। लेकिन मैं इसनों थोड़ा बैलेंस करन लई मैनेज करन लई ये चीज़ करती हाँ कि मेरा जो अपनी परिवार के प्रति मेरी जिम्मेवारी है, ड्यूटी है, और जो मेरी समाज के प्रति है, ये बैलेंस बनया रहे। तो मैं
टाइम टू टाइम इस चीज़ का करती रहनी। कई बार बहुत हो भी जाता है, ओवर भी हो जाता है, मानसिक तौर पर भी मैं कई बार थकावट करती है महसूस, बट जब भी इस तरह का कदे होता है तो मैं पीछे एक बार अपने सफ़र नू देखती हूँ कि जो मैं इन्ना लंबा सफ़र तय किया कि अज अगर मैं गिर गई ता या थक हार गई, थकती जरूर हाँ हारती नहीं हाँ, क्योंकि मेरा आत्मबल मैनू ये कहता है कि जिस दिन मैं टूट के थक गई मेरा परिवार भी बिखर जाएगा और मेरे बहुत सारे सपने जो मैं समाज के लिए कोशिश कर रही हूँ अगे वधन लिए, समाज के विच कुछ तो मेरे ऐसे होन जो मेरी वजह नाल जिन्हां दी लाइफ जड़ी है वो सुधर जाए, सुखद हो जाए। तो ये जड़ी ठोकर हुंदी है या जड़ी मेरी ये सोच हुंदी है ये मैनू अगे वधांदी है, फिर मैं दोबारा शुरू हो जाती हाँ, उहदे विच मेरी जड़ी रचनावां है कवितावां लिखदी हाँ मैं हिंदी और पंजाबी विच, वो मैनू बहुत हिम्मत दिंदी है, वो मेरी आत्म बल नू दोबारा स्ट्रोंग कर दिंदी है, अगले दिन मैं फिर डबल पावर दे नाल खड़ी हो जाती हाँ जी। इन्ना समय मिल जाता है कवितावां लिखण लई? जी मैम कवितावां लिखण लई समय नहीं हुंदा, उस समय दे विच ही, हाँ उस समय दे विच ही, क्योंकि जदों असीं अपने समाज विच देख रहे हुंदे हां और जिस तरह साड़ी रुचि हो जाती है वो सानू वो चीज़ा नज़र आती होंगे, कई बार तो कम करते करते भी कि शब्द भंडार अंदर जो शब्द होंगे वो दौड़ रहे होंगे और अलग तो समय तो नहीं कट सकते, क्योंकि अलग तो समय कट के असी अगर कहीए कि एक रचना लिख देंगे एक शागर साड़ा रेडी हो जाएगा तो कदे नहीं होंगे, वो तो कम के नाल ही, क्योंकि उस कम के विचों ही सानू एक्सपीरियंस मिलते हैं अनुभव मिलते हैं जिन्हां दे नाल असी अपनी रचनावां जड़ी हैं वो कागज़ दे उलीक देंगे हैं। कहिंदे ना कि जो लिखारी हुंदा उहदे लई आम लोग नहीं होंदे चलते फिरते, उहदियां रचनावां दे पात्र हुंदे ने जी, ते अपनी कोई रचना जरूर साडे नाल सांझी करो। जी मैम मैं अपनी एक पंजाबी दी रचना जिहड़ी है वो तुहाडे नाल सांझी करदी हां, क्योंकि जिस तरह साडा माहौल है जिस तरह कि असी देख रहे हैं कि समाज जिहड़ा है वो बदल रहा है, लेकिन समाज दे बदलने दे विच एक जिहड़ी समस्या है कि साडी सोच हले नहीं बदल रही है। उन्हां कुड़ियां बारे उन्हां लड़कियां बारे एक पंजाबी दी मैं कविता लिखी है, मैं अपने ते ही लानी है कविता भी, क्योंकि जिते मैं खड़ी हाँ मैं लड़की हाँ, मैंने बहुत कुछ देखा बर्दाश्त किया इस समाज विच अनुभव किए हैं, मैं वो चीज़ा बाकी लड़कियां भी उसी तरह लेके चलती हाँ और अपने ते ही कहनी हाँ मैं मर जानी, मेरी कविता का नाम भी मर जानी ही है, क्योंकि जिस तरह की पहला भी अपने गल की है कि तीसरी बेटी होने के कारण मेरे दादी जी ने भी कहा सी भी पिता मेरे फादर नू कि तीसरी डिग्री आ गई है, तो ये मर जाने शब्द तो साढ़े नाल हुण ऐ जुड़ गया है जिस तरह कि साढ़ा गहना ही हो गया होंदा है, है ना, असी उसनू एक्सैप्ट कर लिता है। तो मेरी कविता है मैं मर जानी। कुख अंदर कदे मार मुकाया, कदे मर जानी कह के बुलाया, कुख अंदर कदे मार मुकाया, कदे मर जानी कह के बुलाया, परदे अंदर कैद सी कीता, परदे अंदर कैद सी कीता, कदे जहर दा कुट सी पीता, कदे जहर दा कुट सी पीता, तुर गई जिथे तोरिया मैनू, तुर गई जिथे तोरिया मैनू, बाबल माण दवाया तैनू, बाबल माण दवाया तैनू, पेके सौरे सब वरताए, पेके सौरे सब वरताए, ताने मेणे खूब हंडाए, ताने मेणे खूब हंडाए, पढ़ लिख के मैं नाम कमाया, पढ़ लिख के मैं नाम कमाया, कदे ना पर मैं हक जताया, कदे ना पर मैं हक जताया, जिंद परिवार दे लेखे लाई, जिंद परिवार दे लेखे लाई, केड़ी कीती नहीं कमाई, दीवे दी लौ मैं हाँ बलदी, दीवे दी लौ मैं हाँ बलदी, दो परिवारां चानण करदी, दो परिवारां चानण करदी, हत्थां दे विच हुनर है मेरे, हत्थां दे विच हुनर है मेरे, ज्ञान उजाला चार चुफेरे, ज्ञान उजाला चार चुफेरे, घट नहीं मैं अज दिनार, घट नहीं मैं अज दिनार, प्यार दे बदले लैणा प्यार, इज्जत रुतबा आप कमाऊं, इज्जत रुतबा आप कमाऊं, ताइयों माँ दी धी खाऊं, ताइयों माँ दी धी खाऊं। वाह जी वाह, थोड़ी कविता सुन के लग रहा है कि हर
कुड़ी दी यही कहानी है ना। जिवें तुसी क्या कि तुसी बहुत कुछ जड़ा है नाल नाल कर रहे हो है ना। साढ़े हाथ दे विच कोई ना कोई हुनर होना बहुत जरूरी है ना। तो जदों असी निक्के होंदे सी ना तो वह दौर ही इस तरह का सी कि हुण कदे कदे लगता कि सानू उन्हां चीज़ों वल दोबारे जाण दी जरूरत है। तो उदों की हुंदा सी कि जिवें अठवीं दे विच जदों पढ़ती सी मैं तो एट्थ दियां जदों छुट्टियां होईयां तां घर दे विच ताई जी बी जी होरी कहण लग गए सारे है ना कि इन्हां नूं ना वह धागे नाल कढ़ाई सिखा दो, हाथ दा कम सीख लो है ना, कोई हाथ दा हुनर सीख लो तुहाडे काम आऊगा। बिल्कुल। तो एवें फिर जो छुट्टियां होंदियां सी तां कदे सिलाई सिखाती कदे पेंटिंग सिखाती तां क्यों कहिंदे सी कि अपने आप जोगे हो जाओ तुसीं, है ना। उदों गल्लां शायद समझ नहीं सी आउंदियां पर हुण जदों असीं देखदे हाँ कि आले दुआले है ना कि सच्ची हाथ 'च तुहाडे कोई हुनर होना बहुत जरूरी है तो तुसीं ये काम कर रहे हो, तुसीं सिखा रहे हो दूजिआं नूं, तो किन्नी कु थां तुसीं हुण तक ये सिखलाई दे चुके हो, किन्ने कैंप लगा चुके हो? मैम कैंप तो मैं गिनती नहीं कर सकती कि किन्ने लगा चुकी हाँ, मैंने खुद नूं भी याद नहीं है। कोई दिन जांदा मेरा खाली, अदरवाइज 100 to 150 बच्चे जड़े है वो मेरे उहदे विच हुंदे हैं, ग्रुप विच हुंदे हैं, मेरे कैंप विच हुंदे हैं। 100-150 तो मेरा रोज़ाना का काम है कि जड़े बच्चे मेरे को सीखते हैं, तो वो 100-150 विच बस मैनू ये हुंदा कि 100-150 विच अगर 5 या 7 बच्चे भी ऐसे होन जो इस चीज़ नू अपना लैन तो मेरे ख्याल मेरा समाज बहुत सुंदर हो जाए, है ना। सब दे विच हाथ दा हुनर आ जाए तो मैनू भी इसी तरह बचपन दे विच, वैसे मैनू सिखाने लई नहीं कदे कहा जांदा सी क्योंकि दिल्ली दे विच परवरिश होण करके घूमना फिरना या कुछ भी हुंदा सी, बट अंदरों ही शायद परमात्मा ने सैट किया होया सी मेरे लिए कि इस लई उन्होंने ही मैनू परमात्मा ने यह ट्रेनिंग दे दी कि वह शौक वो हॉबी जड़ी हुंदी सी मेरी आर्ट एंड क्राफ्ट वल। स्कूल दे विच भी कोई एग्जीबिशन हुंदी सी या कोई क्राफ्ट मेला हुंदा सी तां मैनू लै लिता जांदा सी, मैं करदी सी। ते छुट्टियां हुंदियां सी तां वी असी इस तरह करदे सी कि गाँव आए पिंड आए हैं तो उत्थे मैंने हरेक दे विच कम्मां दे विच थोड़ा बहुत करना है सीख लेना। मेरे मम्मा एक गल हमेशा कहिंदे हैं कि जो कम तुहाडे हत्थां चों निकल गया वो तुसी कदे भुल नहीं सकते। मैं वो वर्डिंग देखो जी आए असी पढ़े लिखे हैं, साढ़े पेरेंट्स ना भी पढ़े लिखे हो बट जो उन्हां दा एक्सपीरियंस है जो उन्हां दे अनुभव है वो साड़ी पढ़ाई तो बहुत उपर है, वो साड़ी किताबी पढ़ाई तो बहुत उपर है। सचमुच ये गल सच है कि अज जो मेरे फेस पर तुसी देख रहे हो मेरे हत्थां ते भी है, मेरे हत्थां दी लकीरां लोग कहिंदे हैं कि हत्थां दी लकीरां जिहड़ी हुंदी है वो किस्मत हुंदी है, मेरे हत्थां ते कोई लकीरां नहीं है, मेरे हत्थां दे फुलवैरी दी वजह नाल लकीरां जिहड़ियां दब चुकी हैं खत्म हो गई हैं, लेकिन मेरी किस्मत कित्थे भी नहीं गई है, वो मेरे हत्थां दे हुनर ने, मेरे हत्थां दे कम ने मेरी किस्मत लिखी है। और अज मैं ये मेरे वो हाथ जिन्हां ते लकीरां नहीं नज़र आंदियां वो दूसरों नूं हुनर दिंदे हैं, दूसरों की किस्मत नूं शायद कितें लिख रहे हैं, है ना। तो सुंदरता चलो चेहरे की जिवें कह रहे हैं आपां कि ना भी होए, अज भी समाज दे विच बहुत सारे लोग हैं जो कि इन्हां छोटी छोटी गल्लां दे विच उलझ के रह जाते हैं, पर खूबसूरती दिल दी हुंदी है जी मैम, लेकिन वो उसी गॉसिप दे विच उलझ के रह जाते हैं। तुहाडे लई सुंदरता दी की परिभाषा है? मेरे लिए सुंदरता दी अगर मैं हुण अपने लिए कहाँ तो, क्योंकि अगर तुसी कहोगे कि भाई तुसी आप तुहाडे चेहरे ते कुत्ते फुलवैरी है दाग हैं तो तुसी कहोगे कि भाई नहीं मानदी सुंदरता, बट मैं हमेशा तो ही ये गल कहनी हाँ कि अगर तुहाडा हुनर अज मैं चाहे सुंदर नहीं दिखदी हाँ बट मेरे नाल सुंदर देखो तुसी किन्ने सुंदर बैठे हो, तुसी मेरे नाल सुंदर बैठे हो, मेरे नाल इन्ने सुंदर लोग जड़े हैं वो चलते हैं तो मेरे लिए तो इस तो बड़ा माण कोई नहीं है, है ना। कितने अच्छे अच्छे सुंदर लोग जो दिल तो भी और खूबसूरती जड़ी बाहर दी है वो भी। मैं ये कहूँगी कि मैं एक गल जड़ी अपनी लाइन कहूँगी कि संघर्ष जड़ा है ना वो बंदे नू अंदरों मजबूत और बाहरों खूबसूरत बना देता है। संघर्ष जड़ा होंदा है वो बंदे नू अंदरों मजबूत बनाता है, विल पावर नू स्ट्रोंग कर देता है और बाहरों जड़ा है वो खूबसूरत बना देता है। खूबसूरत उहदी कला हुंदी है, उहदे काम हुंदे है, ना कि चेहरे की। चेहरे की सुंदरता तो चाहे कोई मिस वर्ड या मिस यूनिवर्स भी होए वो भी एक दिन टल जाएगी, है ना। 2 दिन की सुंदरता होएगी, 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, वो समय तो आ ही जाएगा, लेकिन जेड़ा तुहाडा हुनर है या जेड़े तुसी रिश्ते कायम किए समाज के एक तंदुरुस्त रिश्ते
ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਦੁਹਰਾਏ ਜਾਣਗੇ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਕਿੰਨੇ ਐਸੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਮਦਰ ਟੈਰੇਸਾ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਆਪਣਾ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਆਈਡਲ ਹੈ ਮੇਰੇ, ਅਤੇ ਮਦਰ ਟੈਰੇਸਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਸੁੰਦਰਤਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਮਦਰ ਟੈਰੇਸਾ ਸੁੰਦਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮ ਸੁੰਦਰ ਸੀ। ਲੇਡੀ ਡਾਇਨਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਸੀਗੀਆਂ, ਹੈ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਸੀਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ, ਐਨ ਜੀ ਓਜ਼ ਲਈ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਸਟੱਡੀ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੰਨਦੀ ਸੀ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਹੀ ਰਾਸਤਾ, ਉਹ ਸੋਚ ਜਿਹੜੀ ਸੀ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣਾ, ਕਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣਾ, ਮਹਾਨ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰਨ ਲਈ, ਇੰਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਲਈ। ਸ਼ਾਇਦ ਤਾਂ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੂਰ ਹੈ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਚੈਨਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜੋ ਕਿ ਇੰਜੋਇਮੈਂਟ ਲਈ ਜਾਂ ਇੰਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਲਈ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜਾਂ ਰੇਡੀਓ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੀ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਧੁਨ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਵੰਦੇ ਮਾਤਰਮ, ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਾ, ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਮਿਊਜ਼ਿਕ, ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਨਾਈ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਸੁਣ, ਮਤਲਬ ਅੱਜ ਵੀ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸਤਾਦ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਖਾਨ ਜੀ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਵੀ ਹੈ, ਬਟ ਦੇਖੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਉਹ ਕਰਮ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਸੁੰਦਰਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰਮ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਸ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੀ ਸਿੱਖ ਲਈਏ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕੋਰਸਿਸ ਕਰ ਲਈਏ, ਜਾਂ ਬੁੱਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ। ਕੌਮਿਕਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਲਈ ਕੌਮਿਕਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੌਮਿਕਸ ਪੈਨ ਨਾਲ ਫ੍ਰੀ ਮਿਲਦੀਆਂ ਸੀ। ਜੀ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਸੀ, ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਰੈਂਟ 'ਤੇ ਮਿਲਦੀਆਂ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਬੁਕਿੰਗ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਰੈਂਟ 'ਤੇ ਮਿਲਦੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਛੀ ਅੱਛੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਕੌਮਿਕਸ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ। ਉਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੈਲਦੀ, ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮਾਹੌਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੌਮਿਕਸ ਓਨਲੀ ਅਸੀਂ ਇੰਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਲਈ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ, ਅੱਜ ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕਹਿੰਦੇ, ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਮਹਿੰਗੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਬਟ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਰੀਡਿੰਗ ਆਪਣੇ ਇੰਜੋਇਮੈਂਟ ਲਈ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਅੱਛੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ, ਮਤਲਬ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇਹ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾਲ ਅਸੀਂ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰੀਰਕ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਪਰ ਕਈ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਖੋਲਿਆ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਦਲੀਪ ਕੌਰ ਟਿਵਾਣਾ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਜਿਸਮਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਚਾਹੇ ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਦੇਖਣ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਉੱਤੇ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਉਲਝਾ ਲਿਆ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪਾਠਕ੍ਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਸਮਾਂ ਦੀ ਸਿਖਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸ਼ਕਲਾਂ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿਖਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਭੇਜਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਾ ਉਸ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ 90 ਦੇ ਦਹਾਕੇ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, 89 ਵਾਲੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਕਾਰਟੂਨ ਵੇਖਣ ਦੀ ਉਮਰ ਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਦੇ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਿਮੋਟ ਪਿਓ ਦੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਬਿਲਕੁਲ, ਰਿਮੋਟ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੀ, ਉਹ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਚੈਨਲ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਨ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਾਰਟੂਨ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਿਮੋਟ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ। ਤਾਂ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਦਲੀਆਂ, ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੇ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਗਏ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇਹ ਬਦਲਾਅ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਵੇਖਦੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵਾਹ ਵਾਸਤਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਗੈਪ ਹੁਣ ਤਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਮੰਨੀਏ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ 5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤਾਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਗੈਪ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ 5 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਪੀੜ੍ਹੀ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਅਨੁਭਵ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ? ਜੀ ਮੈਮ, ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ ਜੁਲਿਆ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਮੇਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਟੀਚਿੰਗ ਦੀ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਕਿਉਂਕਿ ਏਜ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਬੱਚੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ, ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਕਰਨਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਝਦਾਰ, ਜਾਂ ਸਮਝਦਾਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਫੀਲਿੰਗਸ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਵਾਲੇ ਔਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ। ਜੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ, ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਅੱਜ ਵੀ ਡੇਟ
भी अज चाहे वह शायद ना भी हो पर अज भी असी वो इज्जत देंदे हैं वो कटती जा रही है कितने है ना तो शायद जो ये माहौल जिमें तुसी कह रहे हो जनरेशन बहुत स्पीड ना अगे बढ़ रही है ओदा हो सकता है कि ये है वो समाज में एक नुकसान वाल भी लैके जा रहे हैं क्योंकि पीढ़ी दर पीढ़ी बच्चे जड़े हैं वो पेरेंट्स नाल टीचर्स नाल दूर होंदे जा रहे हैं। टेक्नोलॉजी नाल जुड़ना अच्छी गल है लेकिन टेक्नोलॉजी दे नाल जुड़ के अपने परिवार अपनी होंद जड़ी है वो तो दूर होना क्योंकि एक जड़ा दरखत हुंदा है वो जिन्ना मर्जी दूर तक अपनी शाखावां नूं फैला ले जिन्ना मर्जी वो अपने पत्तियां नूं फुल्लां नूं फलां नूं वधा ले अच्छा लगता है खूबसूरत लगता है लेकिन अगर वो अपनी जड़ां तो दूर हो जाए तो उहदा वंश खत्म हो जाता है ना। तो बच्चे जड़े हैं वो अगे वध रहे हैं अच्छी गल है जनरेशन अगे वध रही है अच्छी गल है लेकिन जदों वो अपने परिवारों तो दूर होंदे हैं परिवार जिसनों असं कहने कि समाज की सब तो मजबूत और पहली इकाई है उस तो बच्चा दूर हो जाता है माँ बाप को पता ही नहीं होंगे बच्चा कितने है की कर रहा है मोबाइल के या टीवी के अगर उन्होंने हाथ रिमोट है तो भी अजक कल कल कमर अलग अलग अपने टीवी लगे हुए हैं तो की देख रहे हैं कितने जा रहा है बच्चा सानू नहीं पता असी उन्होंने टैक्नोलॉजी दी है अगे वधन लई लेकिन वो कितने जा रहे हैं सानू नहीं पता और जदों पता लगता है जो उन्होंने संस्कार जो टैक्नोलॉजी तो मिले हुए संस्कार हैं वो साढ़े परिवारिक संस्कारों के उपर हावी हो जाते हैं फिर सानू पता लगता है कि समाज में जो असं न्यूज़ देखते हैं कि इस तरह गलत हो रहा है लड़कियों का बॉयज़ का किसी का भी गलत लड़के भी नहीं है गलत लड़कियाँ भी नहीं है गलत जो है वो उन्होंने जड़ी ग्रासपिंग पार जो बहुत तेजी नाल गलत लै रही है वो गलत है ना कितने कितने आप अगर टाइम टू टाइम टोक दे रही है उन्होंने समझाइए उन्होंने थोड़ा थोड़ा ऐसा कोई जरिया कढ़ीए कि जिदे नाल असी कोई एक टाइम बैठ के गल कर रहे हैं बैठ रहे हैं बहुत मुश्किल है कहना सौखा है पर यह चीज़ करना बहुत मुश्किल है लेकिन अगर ये शुरू तो किया जाए परिवार के जिमें परिवार जड़े हैं बहुत छोटे छोटे होंगे जा रहे हैं है ना दिन ब दिन परिवार इन्ने छोटे होंगे जा रहे हैं कि असी साढ़े बच्चे बाहर भज रहे हैं लेकिन साढ़े इंडिया के बहुत सारे वृद्धाश्रम अनाथ आश्रम हो गए हैं ये भी उन्होंने चीज़ों की देन है तो वो अगर संस्कार इन्हों के सही हो जा तो बहुत सारी समस्यावान जी हल हो जा तो सानू बाद दे विच ना रोना पे रोना सानू हले भी बहुत कुछ पै रहा है बहुत साड़ा जो समाज है बहुत दूर चला गया लेकिन बिल्कुल ही इस तरह ना रोना पै जाए कि साढ़े हाथ जड़े हैं वो रेत साढ़े हाथों चो निकल जाए और खाली हो जाए। एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस मैं अटेंड की उत्थे ना कुछ बंदे पाकिस्तान तो आए हुए सी ते उन्हां नाल जदों गल हुई तो उन्होंने दस्या कि उधरले पंजाबों सीगे वो है ना ते वो कहिंदे कि सानूं बड़ा दुख हुंदा कि पाकिस्तान दे विच हले वृद्ध आश्रम नहीं हैगे असी लोग ज़्यादा तरक्की कर गए जी कि फिर बड़ा दुख हुंदा कि ये क्यों सब कुछ हो रहा है ना जिवें तुसी कहा कि तुसी ऑर्गेनिक फूड का भी तुसी ट्रेनिंग दिने हो औरत ते रसोई का रिश्ता बड़ा गहरा हुंदा है ना बचपन च कहिंदे हुंदे सी वी भावें तैनूं डीसी दे नाल व्याह दी रोटी तो पका के खानी पका के खानी जी है ना घर तो की सिखाते हो। हाँ जी मैम वो भी मेरा एक ये चीज़ सी कि जदों मेरे इन्ने स्ट्रगल तो बाद मेरी स्टडी विच छुट्टी या जो भी मेरे सुपने सी वो विच रह रहे सी तां उत्थे जदों मेरी मदर ने मेरे लिए बहुत कुछ किया उन्होंने लोगों के घर खाना बना के उस औखे दौर नूं जिहड़ा है नाल कढ़न दे ये देखिया कि उम्र वध रही है और समय दौड़ रहा है और मेरी पढ़ाई जिहड़ी है वो छुट रही है तो उन्होंने वो पढ़ाई नूं मेरी नूं कवर करन लई मैनूं अगे वधाण लई उन्होंने मेरा बहुत साथ दिता पापा ने मेरा बहुत साथ दिता लेकिन जो मदर का रोल है मैं इसलिए कहूँगी कि उन्होंने अपने सपने जदों छड़ के लोगों के घर काम करके मैनू मेरी फी पे की तो जदों हुण मैं स्टैंड हुई तो मैनू ये किते लग्या कि जदों मैं बाहर वाले नू सिखा रही हाँ और सबनों कर रही हाँ तो मैनू ये ख्याल आया कि मेरे मम्मा के भी कुछ सपने होंगे है ना कि उस टाइम उन्होंने पेरेंट्स ने नहीं किते नहीं सुनी होएगी वो दौर इस तरह का सिगा कि सुनिया ही नहीं जाता से तो मैंने कई बार उन्होंने दसिया कहते कि मेरी ना सैवंथ क्लास भी सीगे तो मेरी फस्ट डे होम साइंस की क्लास सी कहते मैं बहुत खुश सी कि अगले दिन मैं कुकिंग की कोई क्लास लगानी सी तो मैंने रात में बैग पैक किया अपना
ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਰਤਨ ਬਰਤਨ ਰੱਖੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਟੋਵ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਆਪ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਜੀ ਹੋਮ ਸਾਇੰਸ ਕਲਾਸ ਲਗਾਉਣ ਲਈ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਲੈਬਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੋਮ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਪੈਕ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਸਵੇਰੇ ਮੇਰੀ ਹੋਮ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਕਲਾਸ ਹੈ ਫਸਟ ਡੇ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਸਿੱਖੂੰਗੀ ਔਰ ਮੈਂ ਬੈਸਟ ਆਪਣਾ ਦਊਂਗੀ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਸਵੇਰੇ ਕੁਛ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਮਾਹੌਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਇਹ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਵੇਰੇ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸਕੂਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਮੰਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਸ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਮੁੰਡੇ ਸਕੂਲ ਜਾਣਗੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਘਰੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਛੇਵੀਂ ਤੱਕ ਪੜ੍ਹ ਲਏ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਦੋਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਮਾਜ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਤੇ ਜੋ ਸਾਡੇ ਫੋਰ ਫਾਦਰਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੇ ਕਿਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਜੋਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਛਾਵਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਨ 'ਚ ਦੁੱਖ ਦਿੰਦੀ ਸੀ ਕਚੋੜਦੀ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮਦਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਅਗਰ ਇਹ ਪੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਅਗਰ ਇਹ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ ਇਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਮਨ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਬਟ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਢੰਗ ਨਾਲ ਰੱਖਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਕੋਰਸਿਸ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰਸਿਸ ਕਰਵਾ ਕੇ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਕਰਵਾਇਆ ਹੁਣ ਇਹ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਹੈ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਉੱਥੇ ਟ੍ਰੇਨਰਸ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਟੀਚਰ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਅੱਛੇ ਟੀਚਰਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਗਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਵੀ ਆਂਟੀ ਤੋਂ ਆਂਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ ਤਾਂ ਵੀ ਆਂਟੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਗਾਈਡ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਟਿਪਸ ਦਿਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੰਮੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੱਧ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਕੁਛ ਹੁਨਰ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਕੰਮ ਵਧਾਉਣਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਫੀਲ ਹੋਈ ਕਿ ਅਗਰ ਮੰਮਾ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਇਸ ਏਜ ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਅੱਗੇ ਮੈਸੇਜ ਆਏਗਾ ਹੋਰ ਲੇਡੀਜ਼ ਲਈ ਵੀ ਤਾਂ ਮੰਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਮੰਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਜੋ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਮੋਮ ਸੀਕਰੇਟ ਔਰਗੈਨਿਕ ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਅਤੇ ਮੋਮ ਸੀਕਰੇਟ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਇਸ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੈਮੀਕਲ ਫਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਂਵਲਾ ਜੂਸ ਆਂਵਲਾ ਮੁਰੱਬਾ ਆਂਵਲਾ ਕੈਂਡੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਤਲਬ ਅਚਾਰ ਮੁਰੱਬੇ ਚਟਨੀਆਂ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਲਿੱਤਾ ਅਤੇ ਮੰਮਾ ਦਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਮਾਜ ਔਰ ਕਲਚਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਛੁੱਟ ਨਾ ਜਾਏ ਸਾਡਾ ਜੋ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਲਿੱਤਾ ਜਾਏ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਰਾਏ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਿਲਵੱਟੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹਦੇ ਚਟਨੀ ਕੁੱਟੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਪੱਥਰ ਦੇ ਕੁੰਡੀ ਸੋਟਾ ਕੁੰਡੀ ਸੋਟਾ ਮਾਮ ਜਿਸਤਾ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਿਹਨਤ ਬਹੁਤ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਇਹ ਅੱਛਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਇਆ ਕਿ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਜੁੜ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹੈ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਟੋਟਲੀ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਤਾਂ ਔਰਗੈਨਿਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਵੀ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਔਰਗੈਨਿਕ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਔਰਗੈਨਿਕ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਫਰੈਸ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਕੁਛ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਪਸ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਗਰੁੱਪਸ ਦੇ ਥਰੂ ਹੀ ਅੱਗੇ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਕੁਝ ਵੀ ਘਟਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਹਿੰਮਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੰਮਤ ਦੀ ਕੋਈ ਘਾਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਉਹ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਨਾ ਨਿਰਾਸ਼ਾਵਾਦੀ ਆਲਮ 'ਚ ਚਲੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅਜਿਹੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਲਈ ਮੈਮ ਔਰਤ ਤੋਂ ਬੜੀ ਸ਼ਕਤੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੰਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਦਰ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਅਗਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਸਕਦੇ ਹੈ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਦੌਰ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੜਕ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਸੀਗੇ ਇੰਨਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਕੁਛ ਸਾਰੀ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਜੋ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਜੋ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਹੈ ਉਹ ਰੱਬ ਨੇ ਉੱਪਰੋਂ ਹੀ ਪਾ ਕੇ ਭੇਜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬਸ ਪਹਿਚਾਨਣ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ 9 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਰੱਖ ਕੇ ਔਰ ਉਸਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਸੰਭਾਲਦੀ ਹੈ
और परिवार के अगेंस्ट जाके किन्नी बार उसनों इस तरह स्टैप चकने पैंदे हैं। कई बार परिवार तो छुपा के कर दी है अपने बच्चों लिए, है ना, कि फादर तो छुपा के गुस्सा ना अपने ते ले लेंदी है सारी बुराइयां, है ना। ता उदा एको ही मोटिव एको ही मकसद हुंदा है कि मेरे बच्चे जड़े हैं वो खुश रहन, मेरे बच्चे कामयाब होन, उन्हां नूं मैं इस तरह के पंख दे दाँ कि जो मेरे कोल नहीं सी पर मेरे बच्चों कोल होन, खुले आसमान छुड़न। तो वो शक्ति हुंदी है, लेकिन जो ये साडा आले दुआले दा माहौल हुंदा है ना, वो कई बार उसनों अंदरों हिला दिंदा है, परेशान कर दिंदा है, जिसकी वजह नाल वो निराशावादी हो जाती है। बट मैं फिर भी सबनों कहूँगी कि निराशा जड़ी है वो किसी संघर्ष का हल नहीं है, क्योंकि अगर असी एक स्टैप भी गलत चक लिया, एक भी रास्ता असी गलत मुड़ गए, असी हाईवे ते चलते चलते एक भी पगडंडी ऐसी फड़ ली कि जो जंगलों वल जा रही है, तो असी कदे भी उस हाईवे नू दोबारा फड़ ही नहीं सकते, कैच ही नहीं कर सकते, है ना जी। तो ये चीज़ होंगी है। हाँ, कई बार इस तरह होंगे कि साढ़े माहौल दे विच बुरे लोग हैं, बुरे लोग ऐसे ऐसे बुरे हैं कि जो असी देखते हैं कि भी नहीं ये साढ़े रास्ते विच रोड़े बन रहे हैं, अड़चन लिया रहे हैं, तो लड़कियां नू चाहिए है कि उदा भी जवाब देन, चुप ना रहन। मैं एग्जाम्पल हुने तुहाडे नाल गल करी सी कि खीरा होंदा, खीरे की कड़त्तन कढ़न लई असी उसनू गर्दन तो कटते हैं और उसनू नमक लगा के रगड़ते हैं कि उहदी जो जहर है उहदे अंदर की कड़त्तन है वह निकल जाए और उस तो बाद मिठा हो जाता है जी। कुछ लोग इस तरह के होंदे हैं जिन्हां की कड़त्तन कढ़न लई ना उन्हां दे लई सानू थोड़ा जा सख्त कदम चकना पैंदा है जी। कि अगर औरत अगर स्ट्रोंग नहीं होएगी तो पंजाबी दी कहावत मैं बोलूँगी, मेरे नानी जी ने बोली सी बहुत पुरानी, मैं हर जगह ये लड़कियों नू बोलदी हाँ कि कौड़ तुंबे मिठे होंदे तां गिद्दड़ ही खा जांदे। ठीक है, अजकल बहुत सारे लोगों नू कौड़ तुंबे नहीं पता जी, ते मैं फक्की बनदी है चूरन, उन्हां दा चूरन ना किन्नी कम दी चीज होंदी है, चार वी बनाया जांदा। मैं कहूंगी यार भी बिल्कुल मेरे वर्गे ही होंदे हैं कि उन्हां दे विच वी थोड़ा इस तरह डिजाइन होंदा है, ते चाहे वह देखण नू खूबसूरत नहीं होंदे बट गुणकारी बहुत होंदे है, है ना। तो वो जड़े कौड़तुंबे होंगे ना कि इन्ने गुणकारी हैं और इस तरह जंगली बेलों पर लगते हैं, तो अगर वो मिठे होंगे तो उन्होंने गिद्दड़ ही खा जाती, यानी उन्होंने वैल्यू नहीं होंगी, हर कोई वो नहीं करता। तो अगर लेडीज़ अपने आप को इन्ना कमज़ोर बना लेंगे ना, तो जड़े अज के इन्ने सारे इंसीडेंट्स हो रहे हैं, इन्नी सारी प्रॉब्लम्स है, पेरेंट्स कहते घरों बाहर नहीं जाना, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम्स इन्निया नहीं है जिन्निया दिखाई जाती है, प्रॉब्लम्स इन्नी नहीं है। बॉयज़ भी इन्ने बुरे नहीं है, गर्ल्स अगर कुछ गलत, अगर बॉयज़ गलत हैं तो गलत लड़कियां भी बहुत हैं, असी कोई धारणा लेके ना चलिए, है ना। ये तो दिमाग दे विच बच्चों नू पाना ही नहीं चाहिए। अगर असी इक्वैलिटी की गल कर रहे हैं, समानता की गल कर रहे हैं, तो बराबर पालो तुसी, तुसी अगर ये नहीं कहना कि लड़के जड़े हैं वो उन्हां दे विच गुण ज़्यादा हैं, लड़कियां नू नीचे रखा जा रहा है, तुसी ये भी ना कहो कि लड़कियां नू कट कर दो और लड़कियां नू रिजर्वेशन खत्म कर दो। कौन मंग रहा है, किहड़ी लड़कियां कह रही है तुहानू कि सानू बसां दे विच फ्री कर दो, नहीं चाहीदियां सानू, रिजर्वेशन नहीं चाहिए, इक्वैलिटी चाहिए है। उन्होंने संस्कारां विच ये पाओ कि सब बराबर है, तुहाडे कर्म बराबर होण, तुसी अच्छे काम करो, ठीक है, तुसी दोनों ही समाज के आधार हो। अगर मान लो लड़के सुधर जाते हैं, लड़के सैट हैं, सब कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं है, और लड़कियां जड़ी हैं वो अपनी ड्यूटी सही नहीं निभा रही, फिर भी तो समाज नीचे ही जाएगा। तो अगर लड़कियां स्ट्रोंग होनगियां, बोल्ड होनगियां, दूसरों लिए उदाहरण बन की लोड़ ही नहीं, अगर सब अपने अपने लिए उदाहरण है तो समाज में कितने अलग एग्जाम्पल देने की लोड़ ही नहीं है कि गिनती दे असी दो चार देिए कि रानी झांसी है, मदर टेरेसा है, ये है वो है, इस तरह एग्जाम्पल देने की लोड़ ही नहीं है, है ना। अगर सारे ही इक्वल अपने कर्म नू लैके चलन, अपने कमां नू करन, अपने इक्वालिटी नाल चलन, मॉडल तुसी आप जी बिल्कुल। मम्मा दी ही एक होर गल मैं कह रही हूँ, देखो तुसी क्योंकि चाहे बिल्कुल अनपढ़ हैं, वो सिक्स क्लास तक पढ़े हैं, पिंडा दे हैं, बट फिर भी ज्ञान का भंडार है, जो कुछ उन्होंने मैनू दिता, मेरी रचनावां भी जड़ियां ने उन्हां दी ही देन है। छोटे हुंदे जिवें बोलदे सी, कहानियां बना बना के सुनांदे सी, उन्हां नू लैके मैंने शुरू किया रचनावां लिखियां। वो एक गल कहंदे आ मैनू शुरू तो, कहंदे तू कित्ते भी जा, मैं ईवन के मतलब साउथ नू छड़ के पूरा इंडिया मैंने कवर किया है, मोटिवेशनल स्पीच दिती हैं मैंने, काफ़ी लड़कियों लिए कोर्सेज जो है वो इंदौर, राजस्थान के शिल्पग्राम वगैरह जेड़ा उत्थे, गोवा तक, बॉम्बे गोवा सब कवर किया मैंने। लेकिन उन्होंने मैंने एक गल कह के जड़ा है हमेशा तोरिया, कहते कि तुसी अगर तुहाडी जड़ी बाउंड्री है वो तुहाडे हाथ विच है, अगर तुसी अपनी सीमावां नू, अपनी बाउंड्री नू जिथे तक फैलाना चाहो फैला लो,
जिथे तक बंद के रखना चाहो रख लो। अगर तुसी किसी नूं अपनी बाउंड्री दे अंदर आण दोगे या नहीं, ये तुहाडे हथ विच है। कोई तुहानूं कुछ नहीं कह सकता जब तक कि तुहाडी खुद की मर्जी नहीं होएगी। अगर तुसी समाज दे विच अच्छे दौर दे अच्छे तौर तरीके नाल चल रहे हो, तुसी अच्छे हो तो कोई बुरा नहीं है, ठीक है। सचमुच ये गल सही है, ठीक है, समाज दे विच कुछ गलत तत्व भी हैं तो उन्होंने तुसी स्ट्रोंगली उन्हां दे नाल बिहेव करो, तुसी उन्हां दा जवाब उसी तरह दो, है ना। सारे सही नहीं है तो सारे गलत भी नहीं है जी। पूजा जी, तुसी साडे स्टूडियो आए, साडे नाल अपने जीवन दे अनुभव सांझे कीते, बहुत वधिया काम तुसी कर रहे हो, बहुत सारे लोकी तुहाडे तो प्रेरणा लैणगे जरूर। तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। सो साडे कोल हमेशा एक ऑप्शन जिहड़ी दूजी है वो हमेशा रहिंदी है, निर्भर साडे ते करदा कि असी हथियार सुट देने ने कि असी उस चीज़ तो कुछ सीखना है। तो उम्मीद है कि असी सारे पूजा जी दे जीवन तो बहुत सारी सानू प्रेरणा लैनी चाहिए है। बहुत कुछ हर बंदा अपने आप दे विच कहिंदा कि बहुत वड्डी एक दास्तां बयान करता है। तो सानू जिंदगी इन्ने मौके नहीं दिंदी कि असी वार वार गलतियां करिए ते सीखिए। कुछ सबक सानू दूजियां दियां गलतियां तो दूजियां दे कम्मां तो भी सीख लैने चाहिए ने। सो इस दे नाल ही दिओ जी इजाज़त, मिलते हैं अगले प्रोग्राम 'च।